अदालत अज़मी ने पीर के रोज़ सबक शिया वक्फ बोर्ड के चेयरमैन वसीम रिजवी का कुरान से छब्बीस आयात को निकालने की अर्जी को खारिज कर दिया और इसे बेहद गैर संजीदा करार देते हुए दरखास्त देने वाले पे पचास हजार का जुर्माना भी लगा दिया तो और तलब है कि वसीम रिजवी ने अपनी अर्जी में कुरान की छब्बीस आयात जो गैर मुसलमानों के खिलाफ तशद को बढ़ावा देती हैं उनको हटाने के लिए अदालत अज़मी में दरख्वास्त दिया था जिसे जस्टिस आर एफ नरीमन ने कहा कि क्या आप बिल्कुल संजीदा हैं और इस मामले को किसी भी सूरत में मौका न देते हुए खारिज कर दिया वहीं वसीम रिजवी के वकील आर के रायजादा ने कहा कि ये दरख्वास्त मदरसा की तलीमत के बारे में है जहाँ बच्चों को ऐसी आयतें हर्फ दर हर्फ पढ़ाया जाता है जो उनके जहन साजी में अहम किरदार अदा करते हैं उन्हें इन आयात की तलीमत से दूर रखना चाहिए इससे पहले भी मरकजी हुकूमत से भी दरख्वास्त किया गया था लेकिन कोई जवाब फराहम नहीं हुआ इससे पहले भी कलकत्ता अदालत आलिया में ऐसी दरख्वास्त किया जा चुका है जिसे अदालत ने यह कहते हुए ख़ारिज कर दिया कि कुरान में तब्दीली करना किसी मज़हब की आज़ादी में गैर मुनासिब मुदाखलत करना है ये किताब सदियों से पढ़ा और अमल पैरा किया जा रहा है और ये एक हकीकत है कि कुरान एक मुकद्दस किताब है जिसे दुनिया के कई मुख्तलिफ़ पुरामन मुल्कों में पढ़ाया और अमल किया जाता है